ये एक ताइवान का मैक पाइप जोड़ा है। बच्चे भूखे हैं और उनका बाप अब उनको खाना खिलाएगा। वाह सुभान अल्लाह, अल्लाह तेरी कुदरत। पर लगता है बच्चों से ज्यादा बीवी को भूख लगी है, और शौहर भी ऐसा सर्द मिजाज है, उसे नहीं खिला रहा। देखना साहब, बीवी मैके ना चली जाए। कोई लेग पीस या शवारमा ही ले आते कमबख्त। सारा दिन उनकी बेटी साफ कर कर के मुझे भी भूख लगती है, छवल जिया ना होवे। बेगम मेरा लेग पीस ही ला ले।